सब्सक्राइब करिए ऑनलाइन स्टडी सेंटर चैनल को और बेल आइकन दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल ऑनलाइन स्टडी सेंटर। आज हम इस वीडियो में यूपी बोर्ड के इंग्लिश का एक चैप्टर का एक्सप्लेनेशन करेंगे, जिसका नाम है द होमकमिंग। इसको लिखा है रवीन्द्रनाथ टैगोर ने। जो फ्रेंड्स इस वीडियो का या फिर इस चैप्टर का क्वेश्चन आंसर पढ़ना चाहते हैं, वो डिस्क्रिप्शन के लिंक से इस चैप्टर का क्वेश्चन आंसर पढ़ सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पथिक चक्रवर्ती वॉज रिंग लीडर अमंग द बॉय ऑफ द विलेज। अ न्यू मिसचीफ गॉट इनटू हिज हेड। देर वॉज अ हैवी लोड लाइंग ऑन अ मड फ्लैट ऑफ द रिवर वेटिंग टू बी शिफ्ट इनटू अ मास्ट फॉर अ बोट। ही डिसाइडेड दैट दे शुड ऑल वर्क टुगेदर टू शिफ्ट द लॉग बाय मेन फोर्स फ्रॉम इट्स प्लेस एंड रोल इट अवे। द ओनर ऑफ लॉग would be angry and surprised, and they would all enjoy the fun. Everyone seconded the proposal, and it was carried unanimously. But just as the fun was about to begin, Makhan, Pathik's younger brother, sauntered up and sat down on the log in front of them, all without a word. The boys were puzzled for a moment. He pushed rather timidly by one of the boys and told to get up, but he remained quite unconcerned. He appeared like a young philosopher meditating on a futility of games. Pathik was furious. Makhan, he cried, if you don't get down this minute, I will thrash you. Makhan only moved to a more comfortable position. Now, if Pathik was to keep his regal dignity before the public, it was clear he ought to carry out his threat. But his courage failed him at a crisis. His fertile brain, however, rapidly seized upon a new maneuver which would discomfort his brother and afford his follower an added amusement. He gave the word of command to roll the log and Makhan over together. Makhan heard the order and made it a point of honor to stick on, but he overlooked the fact. Like those who attempt earthly fame in other matters, there were peril in it. The boy began to heave at the log with all their might, calling out, 1, 2, 3, go. At the word go, the log went, and with it went Makhan's philosophy, glory and all. All the other boys shouted themselves hoarse with delight, but Pathik was a little frightened. He knew what was coming, and sure enough, Makhan rose from Mother Earth, blind as fate and screaming like a furious. He rushed at Pathik and scratched his face and beat him and kicked him, and then went crying home. The first act of the drama was over. Pathik wiped his face and sat down on the edge of a second bark on the river bank and began to chew a piece of grass. A boat came up to the landing, and a middle-aged man with grey hair and dark moustache stepped on shore. He saw the boy sitting there doing nothing and asked him where the Chakravartis lived. Pathik went on chewing the grass and said, over there. But it was quite impossible to tell where he pointed. The stranger asked him again. He swung his leg to and fro on the side of the bark and said, go and find out, and continued to chew the grass as before. But now a servant came down from the house and told Pathik his mother wanted him. Pathik refused to move, but the servant was a master on his occasion. He took Pathik up roughly and carried him, kicking and struggling in impotent rage. When Pathik came into the house, his mother saw him. She called out angrily, so you have been hitting Makhan again? पथिक चक्रवर्ती गांव के लड़कों का सरदार था। एक नए शैतान ने उसके दिमाग में नदी के समतल कीचड़ में लकड़ी का एक लट्ठा पड़ा हुआ था, जो कि एक नाव के मस्तूल के आकार में आने की प्रतीक्षा कर रहा था। उसने निश्चय किया कि वे सब मिलकर उस लट्ठे को पूरी ताकत से उसकी जगह से लुढ़काते हुए दूर ले जाएंगे। इस लट्ठे का मालिक क्रोधित होगा और आश्चर्यचकित होगा, तथा वे सब उससे मजे लेंगे। प्रत्येक ने इस प्रस्ताव को मान लिया और सर्वसम्मति से इसे ले जाया गया। लेकिन जैसे ही मजा आने वाला था, माखन पथिक के छोटा भाई घूमते हुए आया और उन सब ने सबके सामने बिना कुछ कहे उस लट्ठे पर बैठ गया। एक सेकंड के लिए वे उस समय हैरान हो गए। उसने
उसे एक लड़के ने डरते डरते उसे उठाने के लिए धक्का दे दिया, लेकिन वह बेपरवाह ही रहा। वह एक छोटे दार्शनिक की तरह खेलों का निरर्थकता पर ध्यान लगाता रहा। फटिक को गुस्सा आ गया, वह चिल्लाया, माखन अगर तुम इसी क्षण नहीं उतरे तो मैं तुम्हें पीटूंगा। माखन और आराम से संभल कर बैठ गया। अब यदि पथिक को अपना शाही गौरव सबके सामने रखना था तो यह साफ था कि उसे अपनी धमकी को पूरा करना था, लेकिन संकट के समय उसका साहस जवाब दे गया। पथिक ने अपना चेहरा साफ किया तथा नदी किनारे पेड़ के नट पर बैठ गया और घास का तिनका चबाने लगा। एक नाव किनारे पर आकर रुकी और एक मध्यम उम्र का व्यक्ति जिसके सफेद बाल और काली मूछें थी किनारे पर उतरा। उसने वहां खाली बैठे हुए लड़कों को देखा और उससे पूछा कि चक्रवर्ती कहाँ रहते हैं। पथिक घास चबाता रहा और बोला, वहां। लेकिन यह पता लगाना असंभव था कि उसका इशारा किस तरफ था। उस अजनबी ने दोबारा पूछा। वह अपने पैर को इधर उधर घुमाता रहा और बोला, जाओ और ढूंढ लो, और पहले की तरह घास चबाता रहा। लेकिन अब एक नौकर घर से आया और पथिक को बताया कि उसकी माँ उसे बुला रही थी। पथिक ने जाने से इनकार कर दिया, लेकिन नौकर इस स्थिति के लिए तैयार था। उसने जबरदस्ती पथिक को उठाया और उसे धकेलते हुए तथा गुस्से से संघर्ष करते हुए ले गया। जब पथिक घर पहुंचा, उसकी माँ ने उसे देखा व गुस्से से बोली, तो तुमने फिर माखन को मारा? पथिक आंसर्ड इंडिग्नेंटली, नो आई हैवेंट, हु टोल्ड यू दैट? हिज मदर शाउटेड, डोंट टेल लाई यू हैव। पथिक सेड सडनली, आई टेल यू आई हैवेंट, यू आस्क माखन। बट माखन थॉट इट बेस्ट टू स्टिक टू हिज प्रीवियस स्टेटमेंट। ही सेड, यस मदर, पथिक डिड हिट मी। पथिक पेशेंस वॉज ऑलरेडी एग्जॉस्टेड, ही कुड नॉट हियर दिस इनजस्टिस। ही रश्ड एट माखन एंड हैमर्ड हिम विद ब्लोस। टेक दैट, ही क्राइड, एंड दैट फॉर टेलिंग लाइज। हिज मदर टुक माखन साइड इन अ मोमेंट एंड पुल्ड पथिक अवे, बीटिंग हिम विद हर हैंड। व्हेन पथिक पुश्ड हर साइड, शी शाउटेड आउट, व्हाट आर यू लिटिल विलन, वुड यू हिट योर ओन मदर? आई वॉज जस्ट एट दिस क्रिटिकल जंक्चर दैट द ग्रे हेयर्ड स्ट्रेंजर अराइव्ड। ही आस्क्ड what the matter was. Pathik looked sheepish and ashamed, but when his mother stepped back and looked at the stranger, her anger was changed to surprise, for she recognized her brother and cried, why dada, where have you come from? As she said these words, she bowed to the ground and touched his feet. Her mother had gone away soon after she had married, and he had started business in Bombay. His mother had lost her husband while he was in Bombay. Bisambar had now come back to Calcutta and had once made inquiries about his sister. He had then hastened to see her, and soon as he found out where she was. The next few days were full of rejoicing. The brother asked after the education of the two boys. He was told by his sister that Pathik was a perpetual nuisance. He was lazy, disobedient and wild, but Makhan was a good as gold, as quiet as a lamb, and very fond of reading. Bisambar kindly offered to the Pathik of his sister's hand and educate him with his own children in Calcutta. The widowed mother readily agreed. When his uncle asked Pathik if he would like to go to Calcutta with him, his joy knew no bounds, and he said, oh yes uncle, in a way that made it quite clear that he meant it. It was an immense relief to the mother to get rid of Pathik. She had a prejudice against the boy, and no love was lost between the two brothers. She was in daily fear that he would either drown Makhan someday in the river, or break his head in a fight, or run him into some danger or other. At the same time, she was somewhat distressed to see Pathik's extreme eagerness to get away. Pathik, as soon as was settled, kept asking his uncle every minute when they were to start. He was on pin and needles all day long with excitement, and lay awake
most of the night. He be quitted to Makan perpetuity. His fight, his fishing rod, his big kite and his marble. Indeed, at this time of departure, his generosity toward Makan was unbounded. When they reached Kolkata, Pathik made a acquaintance of his aunt for the first time. She was by no means pleased with this unnecessary addition to her family. She found her own three boys quite enough to manage without taking anyone else, and to bring a village lad of 14 into their midst was terribly upsetting. Bishamber should really have thought twice before committing such an indiscretion. Pathik ne uttar diya, नहीं मैंने नहीं मारा, आपसे या किसने कहा? उसकी माँ चीखी, झूठ मत बोलो, तुमने मारा है. पथिक ने अचानक कहा, मैं आपसे कह रहा हूँ कि नहीं मारा, आप मक्खन से पूछ लो. लेकिन मक्खन ने सोचा कि वह अपनी पहले वाली बात पर अडिग रहेगा. उसने कहा, हाँ माँ, पथिक ने मुझे मारा. पथिक का धैर्य पहले ही जवाब दे चुका था, वह गलत बात को नहीं सुन सकता था. वह मक्खन की तरफ दौड़ा और यह कहते हुए उस पर वार किया, ये लो. वह चीखा, और ले झूठ बोलने के लिए. उसकी माँ ने उसी क्षण मक्खन की तरफ दारी की और पथिक को खींचते हुए अपने हाथों से पीटने लगी. जब पथिक ने उसे अपने से अलग किया तब वह चीखी, क्यों अरे दुष्ट. उसी जटिल परिस्थितियों में एक सफ़ेद बालों वाला अजनबी वहीं आ पहुँचा. उसने पूछा कि क्या बात है. पथिक डरा और शर्म से देखने लगा. लेकिन जब उसकी माँ ने पूछा कि मुड़कर उसने अजनबी को देखा तो उसका गुस्सा आश्चर्य में बदल गया, क्योंकि उसने अपने भाई को पहचान लिया था और बोली, क्यों दादा, आप कहाँ से आए? ये शब्द कहते कहते वह जमीन पर झुकी और उनके पैर छुए. जैसे ही उनकी शादी हुई थी उनके भाई चले गए थे और उन्होंने बॉम्बे मैं अपना व्यवसाय शुरू कर दिया था. जब वे बॉम्बे में थे तब उनकी बहन की पति की मृत्यु हो गई. बिशंबर अब कलकत्ता वापस आ गए थे और तुरंत उन्होंने अपनी बहन के बारे में तब पूछा था, और जैसे उन्हें अपनी बहन के बारे में पता चला वह उससे मिलने चले आए थे. अगले कुछ दिन बड़ी प्रशंसा से बीते. भाई ने दोनों लड़कों की शिक्षा के बारे में पूछा. उसने बताया गया कि पथिक तो बिल्कुल बेकार है, वह कुछ नहीं करता है, कहने न मानने वाला है और पद्रवी था. लेकिन माखन सोने के समान अच्छा था, वह भेल के बच्चों के समान सज्जन और पढ़ने में मन लगाने वाला था. बिशंबर ने दयालुता से पथिक को अपनी बहन से अपने साथ ले जाने को कहा और अपने बच्चों के साथ कलकत्ता ले जाकर पढ़ाने की बात की. विधवा माँ तुरंत मान गई. जब पथिक के मामा ने उसे अपने साथ कलकत्ता ले जाने की बात कही तो वह उसकी खुशी का ठिकाना नहीं रहा और वह बोला, ओ हाँ मामा जी, एक तरीके से ऐसा लगता है कि जैसे वहाँ यही चाहता है. माँ के लिए पथिक से छुटकारा पाना अत्यधिक आरामदायक था. दोनों भाइयों में कोई प्यार न होना उसके मन को क्षति पहुँचाता था. उसके मन में हमेशा यह डर बना रहता था कि किसी दिन वह माखन को नदी में डुबो देगा, या लड़ाई में उसका सिर फोड़ देगा, या उसे किसी न किसी खतरे में फंसा देगा. साथ ही वह पथिक को जाने की उत्सुकता को देखकर निराश भी रहती थी. पथिक जब सब कुछ निश्चित हो गया तब बार बार अपने मामा से पूछने लगा, कब चलेंगे? वह पूरे दिन प्रफुल्लित और तैयार रहता था तथा अक्सर रात को भी जागा रहता था. उसने अपनी मछली पकड़ने की छड़ी, अपनी बड़ी पतंग और कंचे सब माखन को विरासत में दे दिए थे. वास्तव में इस जाने के समय उसकी माखन के प्रति उदारता असीमित थी. जब वे कलकत्ता पहुँचे तब पथिक पहली बार अपनी मामी से मिला. वह अपने परिवार में अनावश्यक बढ़ोतरी देकर बिल्कुल भी खुश नहीं थी. वह बड़ी मुश्किल से अपने तीन लड़कों को प्रबंध कर पाती थी और एक 14 वर्ष के गाँव के लड़के का उनके बीच आ जाना बहुत अप्रिय था. बिशंबर को इस तरह की बात करने से पहले कम से कम 2 बार सोचना चाहिए था. In this world of human affair, there is no worse nuisance than a boy at the age of 14. He was neither ornamental nor useful. It was impossible to shower affection on him as on a little boy, and he is always getting in the way. If he talk with a childish lips, he is called a baby, and if he answer in a grown-up way, he is called impertinent. In fact, any talk, all from his is rescinded. And he is at the unattractive growing age. He grows out of his cloth and indecent haste. His voice grows hoarse and breaks a quiver. His face
grows suddenly angular and unsightly. It is easy to accuse the shortcoming of early childhood, but it is hard to tolerate even unavoidable lapses on a boy of 14. The lad himself become painful self-unconscious. When he talk his elderly people, he is either undly forward or else so undly shy that he appears ashamed of his very existence. Yet it is at this very age when, in his heart of hearts, a young lad most craves for recognition and love, and he becomes the devoted slave of anyone who shows him consideration, but none dare openly love him, for that would be regarded as undue indulgence and therefore bad for the boy. So what with scolding and chiding, he become very much like a stray dog that he lost his master. For a boy of 14, his own home is only paradise. To live in a strange house with strange people is little short of torture, while the height of bliss it to receive the kind look to of women and never to be slighted by them. Indulgence and therefore bad for the boy. So what with scolding and chiding, he become very much like a stray dog that has lost his master. For a boy of 14, his own house is the only paradise. To live in a strange house with strange people is little sort of torture, while the height is bliss is to receive the kind look of woman and never to be slighted by them. It was anguish to Pathik to be the unwelcome guest in his aunt's house, despised by this elderly woman and slighted on every occasion. If she ever asked him to do anything for her, he would be so overjoyed that he would overdo it, and then she would tell him not to be so stupid but to get on with his lesson. He cramped atmosphere of neglect in his aunt's house oppressed Pathik so much that he felt that he could hardly breathe. He wanted to go out into the open country and fill his lungs and breathe freely, but there was no open country to go out. Surrounded on all sides by Kolkata house and walls, B would dream night after night of his village home and long to be back there. He remembered the glorious meadow where he used to fly his kite all day long, the broad river bank where he would wander about the live wood day singing and shouting for joy, the narrow brook where he could go and dive and swim at any time he killed. He liked. He thought of his band of boy companions over whom he was despot, and above all the memory of that tyrant mother of his who had such a prejudice against him occupied his day and night. A kind of physical love like that of animal, a longing to be in a presence of one who is loved, and inexpressible wistfulness during absence, a silent cry of the inmost heart for the mother like the lowing of a calf on a twilight. This live, which was almost an animal instinct, agitated the shy, nervous, lean, uncouth, and ugly boy. No one could understand it, but it preyed upon his mind continuously. There was no backward boy in the whole school than Pathik. He gaped and remained silent when the teacher asked him a question, and like an overladen ass, patiently suffered all the blow that come back down on his back. When other boy went out at play, he would wistfully by the window and gazed at the roof of the distant house, and if by chance he spied children playing on the ground terrace of any roof, his heart would ash with longing. मतलब इस मानवीय संसार को झमेले में एक लड़का जिसकी उम्र 14 साल हो, इससे बड़ी कोई बाधा नहीं हो सकती. ना तो वह आकर्षक होता है ना ही उपयोगी. उसके ऊपर एक बच्चे की तरह प्यार बरसाना असंभव होता है, और वह हमेशा रास्ते में आता रहता है. यदि वह एक बच्चे की तरह तुतलाता है तो उसे बच्चा कहा जाता है, और अगर वह एक बड़े व्यक्ति की तरह व्यवहार करता है तो उसे अनुपयुक्त बताया जाता है. जो भी वह कर ले उसका विरोध किया जाता है. तब वह एक बदसूरत बढ़ती हुई उम्र में होता है. वह अपने कपड़ों की अपेक्षा बहुत तेजी से बढ़ता है. उसकी आवाज़ भारी
हो जाती है और वह अटक अटक कर कांपते हुए स्वर में गाने लगता है। बचपन की गलतियों को माफ़ करना आसान होता है, लेकिन एक 14 साल की लड़कियों की गलतियों का सहन करना अनिवार्य होता है। लड़का स्वयं दर्द से संकोची हो जाता है। जब वह बड़े लोगों से बात करता है तो या तो घबराहट में ठीक हो जाता है या बेचैन होकर शर्माने लगता है या फिर उसे अपने अस्तित्व पर बहुत शर्मिंदगी होने लगती है। जबकि उस उम्र में उसके दिल में होता है कि उसे प्यार और पहचान मिले और वह उस व्यक्ति के समर्पित दास बन जाता है जो उस पर ध्यान देता है, लेकिन कोई भी खुले रूप से उस पर प्यार दर्शाता नहीं है क्योंकि उसे अनुचित आसक्ति माना जाता है जो कि उस लड़के के लिए सही नहीं होगा। इसलिए क्या डांटना और तिरस्कार करना, वह बिल्कुल एक आवारा कुत्ते के समान होता जाता है जिसका मालिक उसे छोड़कर चला गया हो। एक 14 साल के लड़के के लिए उसका खुद का घर एक स्वर्ग के समान होता है। एक अजनबी घर में अजनबियों के साथ रहना एक छोटे से अत्याचार के समान था। किसी स्त्री के द्वारा प्यार से बात या व्यवहार किए जाना परमानंद के चरम सीमा था और उसके द्वारा कभी भी तिरस्कार नहीं किया जाना चाहिए। यह पथिक के लिए दुखद था कि वह अपनी मामी के घर अछावनीय था। हर मौके पर वह इस बुजुर्ग औरत द्वारा तिरस्कृत किया जाता था। जब भी वह उससे कुछ करने को कहती तो वह उसका खुश हो जाता था कि कुछ ज़्यादा ही कर देता और फिर भी उसे बताती कि इतने बेवकूफ मत बनो बल्कि अपनी पढ़ाई पर ध्यान दो। अपनी मामी के घर में अपेक्षा से तंग वातावरण ने पथिक ने इतना जुल्म किया कि उसे ऐसा लगता था कि सांस लेना भी मुश्किल है। वह खुले गांव में जाकर अपने फेफड़ों से स्वतंत्र सांस लेना चाहता था, लेकिन वह कोई खुला गांव नहीं था। कलकत्ता में चारों तरफ दीवारें और घर बने हुए थे। वह हर रात अपने गांव पर जाने के सपने देखा करता था। उसे वह शानदार चारगाह याद आता थे जहाँ पर वह पूरे दिन पतंग उड़ाया करता था। चौड़ा नदी का किनारा जहाँ वह गाता और चिल्लाते हुए खुशी से पूरा दिन बिताता था। छोटा सकरा झरना जहाँ पर वह कभी भी जब वह चाहे डुबकी मार सकता था और तैर सकता था। उसे अपने समूह के साथी लड़के याद आते थे जिनमें वह तानाशाह था और सबसे ज़्यादा उसे अपनी अतिथि माँ की याद आती थी जिसने उसके विरुद्ध पक्षपात किया था। यही विचार उसके दिन रात परेशान करते थे। एक तरह का शारीरिक प्रेम जैसे कि जानवरों में होता है, किसी ऐसे के समान होना जिससे आप प्यार करते हो, किसी के ना होने पर ना प्रकट करने योग्य उत्कंठा, एक शांत चीख जो दिल से उसकी माँ को याद करती थी, शाम के समय एक बछड़े के संभाने के समान थी। यह प्यार जो कि एक जानवर के रूप में स्वाभाविक था, वह उस शर्मीले बेचैन पतले भद्दे और कुरूप लड़के को उत्तेजित कर देते थे। कोई भी इसे समझ नहीं सकता था, लेकिन उसका दिमाग लगातार इसी का शिकार था या इसी में रमा हुआ था। वन डे ही समंड अप ऑल हिज करेज एंड आस्क्ड हिज अंकल, अंकल व्हेन कैन आई गो होम? हिज अंकल आंसर्ड, वेट टिल द हॉलीडे केम, बट द हॉलीडे वुड नॉट कम टिल नवंबर एंड देयर वॉज अ लॉन्ग टाइम स्टिल टू वेट। One day Pathik lost his lesson book. Even with the help of book, he found it very difficult indeed to prepare his lesson. Now it was impossible. Day after day, the teacher would cane him unmercifully. His condition became so abjectly miserable that even his cousins were ashamed to own him. They began to jeer and insult him more than the other boy. He went to his aunt at last and told her that he had lost his book. His aunt pursed his lips in contempt and said, "You great clumsy country lot, how can I afford with all my family to buy you new book?" 5 times a month that night on this way back from school, Pathik had a bad headache with a fit of shivering. He felt he was going to have an attack of malarian fever. His one great fear was that he would be a nuisance to his aunt. The next morning, Pathik was nowhere to be seen. All search in the neighborhood proved fertile. The rain had been pouring in torrent and all night, and those who went out in search of the boy got drenched through the skin. At last, Bisambar asked help from the police. At the end of the day, a police van stopped at the door before the house. It was still raining and the streets were all flooded.
Two constables brought out Pathik in their arm and placed him before Bisambar. He was wet through from head to foot, muddy all over, his face and eye flushed red with fever and his lips all trembling. Bisambar carried him in his arm and took him into the inner apartment. When his wife saw him, she exclaimed, "What a heap of trouble this boy has given us. Hadn't you better send him home?" Pathik heard her word and sobbed out loudly, "Uncle, I want just going home, but they dragged me back again." The fever rose high at all that night. The boy was delirious. Bisambar brought the doctor. Pathik opened his eyes, flushed with fever, and looked up to the ceiling and said vacantly, "Uncle, have the holiday yet come? May I go home?" Bisambar wiped the tear from his own eye and took Pathik's lean and burning hand in his own and sat by him through the night. The boy began again to mutter. At last his voice became excited. "Mother," he cried, "don't beat me like that, mother. I am telling the truth." The next day Pathik became conscious for a short time. He turned his eyes about the room as if expecting someone to come. At last, with an air of disappointment, his head sank back on the pillow. He turned his face to the wall with a deep sigh. मतलब एक दिन उसने अपनी पूरी हिम्मत जुटाकर अपने मामा से कहा, "मामा जी, मैं घर कब जा सकता हूँ?" उसके मामा ने उत्तर दिया, "जब तक छुट्टियाँ हो तब तक प्रतीक्षा करो, लेकिन छुट्टियाँ तो नवंबर तक नहीं आएंगी और अब एक लंबे समय तक इंतज़ार करना पड़ेगा। एक दिन पथिक का अभ्यास पुस्तिका खो गई, यहाँ तक कि अपने किताबों की सहायता से भी उसे अपना पाठ समझने में कठिनाई हो रही थी। अब यह असंभव था, एक दिन प्रतिदिन अध्यापक निर्दयी होकर उसे पीटते। उसकी ऐसी हालत हो गई थी कि उसके चचेरे भाइयों भी उस पर शर्म आने लगी। वह दूसरे लड़कों से भी ज़्यादा उसे चिढ़ाते और बेइज्जत करने लगे। आखिरकार वह अपनी मामी के पास गया और बोला कि उसकी अभ्यास पुस्तिका खो गई है। उसकी मामी ने गुस्से से ओठ भींच लिए और बोला, "तुम बहुत पागल गवार हो। मैं अपने परिवार साथ कैसे तुम्हारा एक महीने में 5 बार किताबों का खर्च उठा सकती हूँ?" उस रात स्कूल से वापस घर आते हुए पथिक को भयंकर सिरदर्द के साथ कांपते हुए दौरा पड़ गया। उसे लगा कि उसे मलेरिया बुखार का असर हो गया है। उसे सबसे ज़्यादा डर इस बात का था कि उसकी मामी उसे बेवकूफ़ कहेगी। अगले दिन पथिक कहीं दिखाई नहीं दिया। आस पड़ोस में ढूंढने से कुछ भी पता नहीं चला, सब बेकार हो गया। पूरी रात बारिश हो रही थी और जो भी लड़के को ढूंढने गए वह पूरी तरह भीग गए। आखिर में बिसंबर ने पुलिस की मदद ली। दिन के आखिर में एक पुलिस वैन उसके घर के सामने आकर रुकी। अभी भी बारिश हो रही थी और गलियों में पानी भर गया था। 2 पुलिस वाले पथिक को अपनी भुजाओं में लेकर आए, बिसंबर के आगे रख दिए। वह पूरी तरह से भीगा हुआ, कीचड़ से सना हुआ था। उसका चेहरा और आँख बुखार से लाल हो गए थे और उसका पूरा शरीर कांप रहा था। बिसंबर उसे गोदी में उठाकर अंदर लेकर गए। उसकी पत्नी ने जब उसे देखा तो बोली, "इस लड़के ने हमें परेशान कर दिया है। क्या अधिक अच्छा नहीं होगा कि तुम उसे उसके घर भेज दो?" पथिक ने उनके सब सुनकर रोते रोते जोर से कहा, "मामा जी, मैं घर ही जा रहा था, लेकिन ये मुझे वापस यहाँ घसीट लाए। बुखार बहुत तेज हो गया और लड़का पूरी रात तपता रहा। बिसंबर ने डॉक्टर को बुलाया। पथिक ने अपने बुखार से भरी आंखें खोली और छत की तरफ देखते हुए शांति से कहा, "मामा जी, क्या अभी तक छुट्टियां नहीं हुई हैं? क्या मैं घर जा सकता हूँ?" बिसंबर ने अपने आंसू पोंछे और पथिक के पतले जलते हुए हाथों को पकड़कर पूरी रात उसके पास बैठे रहे। लड़का फिर बड़बड़ाने लगा। आखिरकार उसकी आवाज़ उत्तेजित हो गई। वह चीखा, "माँ, मुझे ऐसी मत मारो। माँ, मैं सच बोल रहा हूँ." अगले दिन थोड़ी देर के लिए लड़के को होश आया। उसने कमरे में अपनी नज़र घुमाई जैसे कि उसे किसी के आने की आशा हो। आखिरकार निराशा के साथ उसका सिर वापस तकिए पर लुढ़क गया। उसने अपना चेहरा दीवार की तरफ कर लिया और गहरी सांस ली। बिसंबर न्यू हिज थॉट and bending down his head whispered, "Pathik, I have sent for your mother." The day went by. The doctor said in a troubled voice that the boy's condition was very critical. Pathik began to cry out by the mark. 3 phantoms by the mark, 4 phantoms by the mark. He heard the sailor on the river steamer called out
The mark on the plumb line, now he was himself plumbing an unfathomable sea. Later in the day, Pathik mother burst into the room like a whirlwind and began to toss from side to side and moan and cry in a loud voice. Bisamba tried to calm her agitation, but she flung herself on the bed and cried, "Pathik, my darling, my darling." Pathik stopped his restless movement for a moment. His hand ceased beating up and down. He said, "Ah." Pathik very slowly turned his head and without seeing anybody, said, "Mother, the holiday have came." बिसंबर उनके मन की बात समझ गए थे। अपने सिर नीचे करके धीरे से बोले, "पथिक, मैंने तुम्हारी माँ को बुलाया है." वह दिन बीत गया। डॉक्टर ने चिंताग्रस्त आवाज में कहा कि लड़के की हालत बहुत नाजुक है। पथिक जोर से चिल्लाने लगा, "वह निशान 3 फैदम, वह निशान 4 फैदम, वह निशान उसकी उसने नदी में स्टीमर के नाविक को साहुल रेखा के पास यह बोलते हुए सुना था। अब वह स्वयं अथाह सागर की गहराई नाप रहा था। अगले दिन फतेह की माँ चक्रवात की तरह कमरे में प्रविष्ट हुई और तेज आवाज में इधर से उधर गिरकर विलाप करने लगी। बिसंबर ने उनकी बेचैनी को शांत करने की कोशिश की, लेकिन वह उसके पलंग से लिपटकर चिल्लाने लगी, "पथिक, मेरा प्यारा, मेरा बेटा!" पथिक अपनी बेचैनी में एक क्षण रुका। उसके हाथ ऊपर नीचे होने बंद हो गए। उसने कहा, "आह!" उसकी माँ फिर चीखी, "पथिक, मेरा प्यारा, मेरा बेटा!" पथिक ने बहुत धीरे से अपना सिर घुमाया और बिना किसी की तरफ देखे बोला, "माँ, छुट्टियाँ आ गई हैं." तो फ्रेंड, बस यही थी स्टोरी, यही था एक्सप्लेनेशन चैप्टर का। उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, और अगर हमारे चैनल को सपोर्ट करना चाहते हैं तो नंबर नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और हाँ, इस चैप्टर एक्सप्लेनेशन का क्वेश्चन आंसर पढ़ना मत भूलना, लिंक उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।